बड़ी शर्मनाक स्थिति हो गई कि 24 डेज हो गए हाले तक बनुआ मजदूर रिलीज नहीं हुए। ये बनुआ मजदूर इस करके नहीं रिलीज हुए, एक तो ये माइग्रेंट सी, दूजा ये जड़ा अनुसूचित जाति के व्यक्ति सी। पता नहीं प्रशासन इस गल से पिटना पै जाए, कोई प्रशासन अधिकारी इन्होंने कोल नहीं उतरिया कि ये अज भी गुलाम। 76 साल हो गए सानू आजाद होया नू, पर ये बेचारे गुलाम क्यों? ये साडी मानसिकता गुलामी कद बदलेगी? ਪੱਠਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਤੇ ਪੱਠਾ ਮਾਲਕਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਿਵਾਦ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੱਠਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਸਣੇ ਧਰਨਾ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਸੜਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੰਮ ਕੇ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਗੇਟ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਕਰੀਆਂ ਬੰਨ ਕੇ ਘਰੇਲੂ ਸਮਾਨ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਪਰਿਵਾਰ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਧਰਨਾ ਦੇ ਰਹੇ ਸਨ, ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਸੁਣਵਾਈ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ। ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਪੱਠਾ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਤੋਂ ਬੰਧੂਆ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਲਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ। ਸੰਸਥਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੁਣ ਘਰ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਮਦਦ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੌਕਾ ਦੇਖੋ। 15 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਲਰਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਗਿਆ। SDM ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਟਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ DC ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰਕ ਹੋ ਕੇ ਉਹ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੈਟਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਲੈਟਰ 3 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲੈਟਰ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲੈਟਰ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਕਮੇਟੀ ਸਾਰੀ ਨੂੰ ਲੈਟਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਸ਼ਗੁਨ ਲਾਲ ਬੱਤਰਾ ਸਿਚੁਏਟਡ ਐਟ ਪਿੰਡ ਖੈਰੂਪੁਰ ਤਹਿਸੀਲ ਅਗੋਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਚਲਨ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਐਸਡੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਲੈਟਰ ਤੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਏ ਹੋਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਐਸਡੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਲੈਟਰ ਆਈ ਸੀ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਲੈਟਰ, 15 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਕਾ ਦੇਖਿਆ ਬਿਆਨ ਲਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਚਲੋ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੋਈ ਕਮੇਟੀ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਕੀਤੀ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ, ਫਿਰ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਸਬਮਿਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਸੀਗਾ ਵੀ 15 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਕਾ ਦੇ ਕੇ ਆਏ, ਬਿਆਨ ਲਏ ਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਦਫ਼ਤਰ ਬੁਲਾ ਲਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ, ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ 2 ਘੰਟੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਆਏ ਕੱਲ੍ਹ ਉੱਥੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੀ ਐਡਵਾਂਸ ਦਾ ਕੋਈ ਰਜਿਸਟਰ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨ ਕੀ ਗਏ ਸੀ? ਤੁਹਾਡੀ ਦਾ ਡਿਊਟੀ ਲੈਵਲ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ, ਜੋ ਉਹਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 15 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਵੀ ਗਏ ਸੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਪਰਚਾ ਵੀ ਆਇਆ ਹੈ। 15 ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਿਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਵੀ ਮੈਂ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਰਿਪੋਰਟ ਦਫ਼ਤਰ ਆ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਬਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਬਿਆਨ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਿਪੋਰਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਵਾ ਉਹਦੀ ਕਾਪੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇਨਸਪੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬਿਆਨ ਲੈਣ ਦੀ ਕੰਪੀਟੈਂਟ ਅਥਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਜਾਂ SDM ਸਾਹਿਬ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਰਿਕਾਰਡ ਉਹ ਬਿਆਨ ਲੈਂਦੇ, ਅਸੀਂ 100 ਵਾਰੀ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰਜਿਸਟਰ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਦੋਵਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਹਾਈਕੋਰਟ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਫਲਾਨੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ, ਜਦਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈਕੋਰਟ ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਫਿਸਰ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਬੋਰਡੀਨੇਟ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਗਏ ਸੀ, ਏਐਸਸੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਨਾਲ ਗਏ ਸੀ, ਜਦਕਿ SOP ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਤੱਕ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੌਂਡਡ ਲੇਬਰ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਵਿਦ ਇਨ 24 ਆਵਰਸ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੈਸਕਿਊ ਕਰਵਾਉਣਾ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਸਥਿਤੀ ਹੋ ਗਈ ਕਿ 24 ਡੇਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਬਨੁਆ ਮਜ਼ਦੂਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਇਹ ਬਨੁਆ ਮਜ਼ਦੂਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟ ਸੀ, ਦੂਜਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਨੁਸੂਚਿਤ ਜਾਤੀ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਸੀ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਪਿੱਟਣਾ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਉਤਰਿਆ।
कि ये अज भी गुलाम 76 साल हो गए सानू आजाद होया नू, पर ये बेचारे गुलाम क्यों? ये साडी मानसिकता गुलामी कद बदलेगी कि इन्हां नू जीण दा अधिकार नहीं है? कि इन्होंने तुम कभी इन्होंने पट्ठा विजिट किया? इन्होंने बच्चे इतना पलटान का काम किया, किसी बच्चे ने नहीं, तुम कोई लेबर डिपार्टमेंट ने कोई लिता भी एक्शन लिता भी इन्होंने बच्चों जो ICDS जोड़िया जाए, इन्होंने आंगनवाड़ी के जोड़िया जाए, जो जे बच्चे स्कूल गोइंग इन्होंने स्कूल के जोड़िया जाए, कोई एफर्ट होया तुम्हारे डिपार्टमेंट वालों? देखो जी, सानू ना जिन्हें ज्वाइंट इंस्पेक्शन होनी है लेबर डिपार्ट हेड ऑफिस तो उदा सानू मना किया होया कि भी असं नहीं इदा जा सकते बिना कंप्लेंट तो, बिना कोई इंस्पेक्शन तो। चंडीगढ़ हरेक महीने इंस्पेक्शन होती सानू, बकायदा उदा विच फर्म दा नाम हुंदा, एड्रेस हुंदा, असीं उत्थे जा सकदे आ, जां कोई कंप्लेंट आउंदी असीं उत्थे जा, अदरवाइज नहीं असीं किते जांदे। जदों तुहानू कंप्लेंट मिल गई, तुसीं कहा वी मैं 15 तरीक नूं उत्थे पट्ठे ते गया, मैं तां जा के तुहानू उत्थे पट्ठे ते बच्चे नजर आए? नहीं, बच्चे कोई नहीं नजर आए, कोई बच्चे है ही नहीं सी, बच्चे किथे गए? ये आए सी के ये सारे जने नाल इन्हां दी वाइफ सीगियां, ओह सारे जने आए सी। नहीं, इहदा मतलब ये है कि तुसीं पट्ठा मालक दे दफ्तर च बैठ के इंक्वायरी करनी है, इन्हां नूं बुला के उत्थे मौका दे, बिल्कुल गलत कीता, ये सब तों वड्डा ऑफेंस है, क्योंकि जदों तुसीं किसे इंप्लॉयर दे घर च जाके इंक्वायरी करोगे अलग बुला पट्ठा मालिका अलग बुला डिपार्टमेंट वालों है कि तुसी किसी भी बंदे नू जड़ा है बॉन्डेज तो हटाना है तो पूरी विजिलेंस कमेटी दे विचों कमेटी मैंबर्स होने चाहिए है, तहसील जो ऑफिस तहसीलदार घट तो घट होना चाहिए ने, डॉक्टर होना चाहिए है, वो फोटोग्राफर होएगा, पुलिस होएगा, तो नाल दी नाल जिहड़ा लेबर डिपार्टमेंट होएगा। लेबर डिपार्टमेंट का मेन काम की है कि उन्होंने पट्ठे के रजिस्टर चैक करने ने कि उन्होंने को रिक्रूट लेबर रिक्रूट करन दा अदर स्टेट तो कोई लाइसेंस है, पेमेंट ऑफ वेजिज का रजिस्टर, मिनीम वेज का रजिस्टर जड़े आ वो चैक करने बनते हैं, पर लेबर डिपार्टमेंट ने वो चैक नहीं किए। सावा की यह किया कि लेबर डिपार्टमेंट ने दोनों पार्टीज को बुला के आमो सामने बिठा दिता, जैसे कि बॉन्डेड लेबर एक्ट कहता है कि दोनों दिया एक दूजे के सामने इनक्वायरीज नहीं होनगियां, क्योंकि मजदूर जड़ा है वो अपने मालक तो डर जाता है, तो इन्होंने जड़ा है इन्ना क ज़्यादा उन्होंने प्रेशर कर दिता मजदूरों कि जड़ा है तुहानू मरवा देंगे, तुहानू फलाना हो जाएगा, और तहसीलदार और SDM साहब के अपना लेबर इंस्पैक्टर के सामने पट्ठा मालक इन्हों धमकिया दे के गया तहसीलदार साहब के ऑफिस के बैठ के कि तुहानू मैं मार देंगा, मैं तुहानू फलाना कर देंगा, कि ये जिहड़ी स्थिति है एक तहसीलदार या लेबर इंस्पैक्टर उस पट्ठा मालिक से परचा दर्ज नहीं करवा सकते, जोड़े दलित बॉन्डेड लेबरर्स ने उन्होंने जोड़ा आ SC ST का परचा भी करना बनता है, भी बॉन्डेड लेबर एक्ट के थले भी परचा होना चाहिए सी, सैक्शन 370 IPC के थले भी जोड़ा आ इन्हें कार्रवाई होनी चाहिए सी, जी कि प्रशासन ने नहीं की हले तक। इस मामले में सिर्फ और सिर्फ लेबर इंस्पैक्टर ने बयान ले गए, दैट्स इट, पट्ठा मालिका के कोई बयान नहीं हुए, पट्ठा मालकों के जड़ा आ कोई भी रजिस्टर चैक नहीं होए, क्योंकि नैशनल ह्यूमन राइट कमीशन भी कहती है कि 18 पॉइंट्स दिते ने उन्होंने कि जे 18 दे विचों कोई 2 पॉइंट होवे तो वह बंधुआ मजदूर जड़ा है वह पाया जाऊगा। देखो बॉन्डेड लेबर का मतलब यह नहीं है कि तुसीं उन्दे लत्त पैर नूं संगल लगा दिता या किसी कमरे के बंद कर दिता, बॉन्डेड लेबर का मतलब है कि तुसीं उन्हूं एडवांस दिता, एडवांस के नाल उन्हों का बन्नन कर लिया, उन्होंने नाल करार कर लिया, और उस करार के बदले उन्होंने जबरी जड़ा है वह काम करना पड़ेगा, वो जे बंदे की इच्छा नहीं है तो वह काम छड़ के नहीं जा सकता, जो उत्ते काम का जड़ा जबरी कराया जाऊगा तो जबरी मजदूरी कहलांदा है। देखो जी, इन्हों के हालात यहोजे से कि इतने पीने लिए पानी नहीं है, इन्हों के बच्चे जड़े ने सारे ही काम करते हैं, इट्टा पलटाउन का काम जड़ा ये करते हैं,
इन्होंने साड़ी संस्था दे तक पहुँच की, असी अपने साथियों नूं उत्थे जदों भेजिया तो बंधुआ मजदूर की स्थिति पाई गई, फिर असी इन्हां दे वल्लों जिहड़ा एक कंप्लेंट फाइल की है, पर इहदे विच प्रशासन जिहड़ा बड़ा निकम्मापन दिखाया प्रशासन ने। प्रशासन हले भी कुंभकर्णी नींद सुत्ता है, कल सैटरडे संडे आ, प्रशासन ने अपने घर जाके सौ जाना है। ये बंधुआ मजदूर जिहड़े आ सड़कां ते रोलण लई मजबूर ने। तुसीं इत्थों तक त्रासदी देखो कि यह बंधुआ मजदूर कल शाम के इत्थे बैठे ने तकरीबन 7 बजे के, हले तक किसी भी प्रशासन ने एक पानी का गिलास नहीं पिलाया। लोग सपोर्ट कर रहे हैं, फाजिलका के लोगों का मैं धन्यवाद भी करना चाहनी हाँ जिन्होंने पानी के कैंपर मंगा के दिते ने। इतने जोड़े छोटे छोटे बच्चे ने उन्होंने खाने लिए कुछ कुछ चीज़ा लिया के दे रहे हैं, पर इन जोड़ा प्रशासन है कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। प्रशासन हले भी उसी गलते अड़िया हो कि असी पट्ठे से जाके इनकुआरी करा, तो मेरा एक सवाल से कि इन्होंने मजदूरों को पट्ठे से फिर पहुँचाया जाए। वो कहते नहीं जी, इन्हों भेज दो, असं अपने आप इनकुआरी करा। जो मजदूर ही चले जाएंगे तुम इनकुआरी कितों करोगे? मेरी बहस नहीं, मैं उन्होंने तो कुछ प्रश्न पूछे कि तुम की पेमेंट ऑफ वेजिज का रजिस्टर चैक कर लिया, मिनीम वेजिज। वो कहें मैं पट्ठे से जाके आया। लेबर डिपार्टमेंट का काम की सगा कि उन्होंने जो पट्ठा मालक द्वारा मेनटेन किए गए रजिस्टर आ वो चैक करने से, उन्होंने किए नहीं। फिर पट्ठा मालक जोड़ा वो कोई अपना रिकॉर्ड ही नहीं, ना इन्होंने मंगया ना वो रिकॉर्ड लैके। फिर मैंने नहीं समझ लगी कि लेबर इंस्पैक्टर उत्थे करन की गए सी। देखो जी, जदों तक ये बॉन्डेड लेबरर्स रिलीज़ नहीं हो जाते, इन्हों इन के घर सुरक्षित नहीं पहुँचाया जाता, ये धरना जारी रहेगा। बिल्कुल, जेड़े बंदे ने 8 महीने काम किया है उन्होंने हाले तक हिसाब ही नहीं कर सके। पट्ठा मालक जड़ा आ वो अपना हिसाब करे, इन्हों के नाल बैठे जिन्ने गेड इन्होंने क्ढे है पथेर की है उन्हों का हिसाब मिलावे, जिन्हें उन्हें एडवांस दिते ने। पहला तो जोड़ा एडवांस देना ही जुर्म है। मेरा नाम एडवोकेट गगनदीप है जी, और मेरी संस्था साड़ी जी है दलित दासा विरोधी अंदोलन, और साड़ा जोड़ा वॉलंटियर्स फॉर सोशल जस्टिस है वो साड़ा एक जोड़ा है बॉन्डर लेबर रिलीज़ का काम करते हैं। वो नाल ही जोड़ा दलित दासा विरोधी अंदोलन है वो वॉलंटियर फॉर सोशल जस्टिस ऑफ शूट है। देखो जी, ये कहें जी रिलीज सर्टिफिकेट जारी करो, पर मौके पर जो कोई भी बंधुआ मजदूर नहीं पाया गया, ना ही आपकी मर्जी न कल उसे तहसीलदार साहब को भी आया। जो बंधुआ मजदूर होंगे तो तहसीलदार साहब के दफ्तर किमें आ जाते बंदे? सारे लेबर वाले उत्थे आए हैं, तहसीलदार मनिंदर सिंह जी को बहुत दफ्तर बैठे रहे 2 घंटे, उत्थे इन्हों का नहीं फैसला आया, फिर अपनी मर्जी ने उतों कह के भी गए तहसीलदार दफ्तर, कहें भी असी साढ़े रिलीज सर्टिफिकेट जारी करो नहीं तो अस उत्थे जावांगे। मैं मौका देखा वा, उत्थे बंदे मिले है, पंजे घर मिले है, पंजा ने पुछगिछ भी की है उन्होंने, ये कहें असी अपनी मर्जी ने इतने रह रहे हैं, सिर्फ साडा मकसद हैगा साडा जिहड़ा हिसाब आ वो हजे रहिंदा नहीं होया, वो साडा हिसाब कराया जाए तो असीं इत्थे आपकी मर्जी नाल ही बैठे तो मर्जी नाल चले जावांगे। सानू कोई बंधुआ मजदूर नहीं बनाया, कल्ले कल्ले बंदे नूं पुछिया, बयान भी लिया इन्हां दा, फिर बयान पढ़ के सुनाया इन्हां नूं, फिर इन्हां ने बूठे लाए आ। पर हुण तां इह जिहड़े कह रहे ने कि उन्हां नूं जिहड़ा पानी नहीं दित्ता गया, रोटी नहीं दित्ती गई, जिहड़ा पानी दा मसला जां रोटी दा, वह मैं इन्हां नूं कहा सी ड्यूटी मजिस्ट्रेट साहब दा, मैं लेबर इंस्पैक्टर हाँ, साडा जिहड़ा काम आ वो तुहाडा पैसों दा हैगा, जो पैसों दा तुहाडा लैण देणा उहदे संबंध इन्हां नूं मैं इह वी गल कही है वी तुसीं अपना साडे असिस्टेंट लेबर कमिश्नर साहब जिहड़े उन्हां कोल उह जज ने, उन्हां कोल जिहड़ा पेमेंट होवे जिस ते मिनिमम वेजिस दा क्लेम अपना बना के बंदा उह दे देणा, पर हजे तक इन्हां ने क्लेम नहीं दित्ता बना के। जो पानी दा कह रहे आ जां कोई होर समस्या उह ड्यूटी मजिस्ट्रेट दा इन्हां नूं कहा वी उन्हां नूं तुसीं कहो, तहसीलदार साहब ਮੈਂ 2 ਵਜੇ ਆਉਂਗਾ, 2 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਣੀ ਆ। एक दोष लग रहे ने तुहाडे ते कि दफ्तर दे विच बैठ के सारी इनक्वायरी की गई है, झुग्गी चौंपड़ी। देखो जी, पथेर ते असी गए सी, पथेर दे विच कोई भी काम नहीं चलदा सी, ये पंजे जिहड़े घर कोई पथेर दा काम नहीं करदा सी, जे तां उत्थे पथेर ते काम करदे हुंदे ते असी उत्थे जाके बयान लेने सी, वो गए ही नहीं बंदे, इन्हां दे घर देखे उत्थे तुरे फिरदे सी, कोल ही आ गए उत्थे। ते किन्ना बकाया किन्ना इन्हां दा, की हिसाब किताब की है जी? बकाया इन्हां दा, इन्हां नाल गल होई सी मालक, जिवें हुण एक बंदा हैगा वो कह रहा जी मैनूं 1,04,000 रुपया मिलिया, मालक कह रहा जी मैं 1,76,000 रुपया दित्ता, इन्ना ज़्यादा डिफरेंस आ, इट्टां दा भी बहुत डिफरेंस आ, अकाउंटिंग दा ते पैसों का भी बड़ा डिफरेंस, जबानी गल हैगी है, कहिंदे साडे कोई रिकॉर्ड नहीं है, कहिंदे जो मालक ने दिता वो असीं इन्हां नूं पढ़ के सुनाता बोल के दसता, उहदे च कह रहे भी फर्क आ, असीं कहा तुसीं आपदा दस दो भी किहड़ी तरीक नूं किन्ने पैसे मिले आ सानूं दसो, आपां कर लैंदे आ, कहिंदे जोर
कार्ड मालक कोल साडे कोल कोई कार्ड नहीं ओ कह रहे ने कि साडियां जेड़ियां हिसाब दियां बुकां सीगियां डायरियां सी ओ वी ओने जब मालक ने असल भी देतियां तहसीलदार साहब नु दिखा दियां ते ओदी जेड़ी फोटोकॉपी है ओ भी अपने रिकॉर्ड च है इना मजदूरां दी कापियां भी विखाईयां हां जी हां जी ओ अच्छा ते हुन मसला किवें सुलझेगा जी ये मसला हुन मालक दे आए तो ही है जी अच्छा मालक कहंदा मैं आ रहा दो जे कोई अणगहली पाई जांदी किस तरह दी कारवाई रहेगी कोई अणगहली है मालक दी देखो ये तो जे अणगहली होगी तो ओदे चलान कर दे पहली गल तो क्लेम इन्हां नु कहा क्लेम बना के दिओ ओदे खिलाफ कारवाई हो मालक खिलाफ जिहड़ा क्लेम है मिनिमम पेमेंट वेजिस दा ओ बना के दे देणे इहे साडे जज साहब उत्थे कारवाई हो जाऊगी इन्हां खिलाफ बाकी चलान हो जाणगे इन्हां दे बाकी जिहड़े ये कह रहे आ साडे रिलीज सर्टिफिकेट जारी करो ओ तो एस डी एम साहब ने करने आ विद इनक्वायरी करने आ जिहड़ी विजिलेंस कमेटी दे प्रोपर मैंबर सारी टीम जाके जे हुण तक दी गल करिए तां कोई दोषी पाया गया जी पठा मालक जी देखो जी रिकॉर्ड उन्हें जो पेश किया वा वो इन्हों दिखाता वा यही है जो हम तक उन्होंने दोषी है जो रिकॉर्ड उन्हें दिखाया वो इन्होंने दसता है जी नहीं तो विभाग नू की लगता कि दोषी है कि फाइनल तो हूँ पता लगू ना की कहना हूँ बुलाया कुछ अणगहली वेखन मिली अणगहली रजिस्टर वगैरह की हैगी जो नहीं प्रोपर मेनटेन किए जी हाँ जी और अणगहली हैगी की ना जी अपना राजवीर सिंह थैंक यू।